हेलो एवरीवन, आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वीडियो लेक्चर्स। तो पहले शुरुआत करते हैं टॉपिक से जिसका नाम है केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। दिस इज टॉपिक फ्रॉम द फिजिकल केमिस्ट्री। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लिए। तो बेसिकली ये अगर हमें पढ़ना है तो कुछ चीजें हमें जाननी होगी। यू नो दैट फॉर एग्जाम्पल अ टर्म एनर्जी। So can you recall me the definition of the term energy? क्या होता है energy? Yes, energy of body is defined as its capacity to perform work. Energy of a body is defined as its capacity to perform the work. Energy के अलग अलग forms होते हैं, आपको बता रहा like kinetic energy, potential energy, light energy, electric energy, chemical energy. So all these forms of energy are there, and all these forms of energy they are interconvertible. Whenever one form of energy disappears, its appearance is taken by another form of energy. For example, लीजिए डैम में जो पानी होता है, that water present in the dam, it is having the energy. It is known as potential energy. So the water in the reservoir or the water in the dam has potential energy. But when this water is allowed to fall down or is allowed to flow, then the change in the energy. And the energy will change to kinetic energy. So such a kind of examples we can give. We can take another example also. For example, battery. इसको हम लोग बोलते हैं for example dry cell. अभी क्या होता है कि in case of dry cell, there is a change of chemical energy into electrical energy. So dry cells are the kind of the cells where chemical energy, chemical reactions are taking place inside the cell and which will convert this chemical energy into electric energy. So various examples we can give in our day-to-day life also. Basically, अगर हमको जानना है कि क्या है definition of thermodynamics, तो ये भी हमें पता होना चाहिए कि which are the forms which are important there. अभी हम देखते हैं the definition of thermodynamics. Yes, it is the branch of science. It is the branch of science that deals with the study of various forms of energy their quantitative relationship and various changes that takes place in physical and chemical processes. Yes. It is a branch of science that deals with the study of different forms of energy, their quantitative, यहां पे लिखा है मैंने. See, whenever one form of energy means when one body of energy will disappear, then its appearance will be taken by another form of energy. So there is a change in the quantity of energy. That's why various changes that takes place in the physical and chemical process. ये तो आपको पता होगा.
बेसिकली क्या होता है फिजिकल चेंजेस और क्या होता है केमिकल चेंजेस एडिटिव प्रोसेस. सो दिस इज अ डेफिनेशन ऑफ थर्मोडायनामिक्स. क्या स्कोप है इसका? बेसिकली जितने भी लॉज है इंपॉर्टेंट लॉज ऑफ फिजिकल केमिस्ट्री they are derived from thermodynamics. देखिए हम जानने के इस चैप्टर में there are different laws are there and all these laws they are derived from the you know this topic known as thermodynamics. Secondly, it also tells how the reaction proceeds. It will tell us how the reaction proceeds before equilibrium is reached. Equilibrium आने से पहले रिएक्शन किस तरह से होता है तो इसके बारे में कौन बताएगा हमें? यस एग्जैक्टली थर्मोडायनामिक्स. सो दे एग्जैक्टली टेल यू व्हाट ड्राइव्स द केमिकल रिएक्शन. नेक्स्टली यू नो दैट इट आल्सो टेल अस रिगार्डिंग द फिजिबिलिटी ऑफ अ केमिकल रिएक्शन. इट आल्सो टेल्स अस regarding the feasibility of the chemical reaction. Now, what is the meaning of the term feasibility? Feasibility ka matlab hota hai actual possibility, practical possibility. Koi bhi process practically possible hai ya nahi, isko hum log kya bolte hain? Bolte hain feasibility. So, ye isme aayega. So, it tells us regarding the feasibility of the chemical reaction as well as it also tells us different types of physical and chemical changes. So, these are the scopes of the thermodynamics. As the topic's name is chemical thermodynamics, so हमें ये भी जानना होगा what is exactly the meaning of the term chemical thermodynamics. So, it is a branch of thermodynamics. It deals with the study of energy changes that takes place in a chemical process. So, it's a branch of thermodynamics. It deals with the study of energy changes in chemical processes. Chemical process means chemical reaction. So, yes, in this chapter we are going to see in details about the chemical thermodynamics. Okay. Now, it tells us exactly what will happen when two or more substances react together. It tells us exactly what will happen when the two or more substances, reactants, they will react together. Then it also tells us regarding the feasibility of the chemical reaction and also about the direction. So, feasibility के बारे में भी ये हमें जानकारी देगा. So, feasibility भी इसमें आना चाहिए as well as इसके अंदर आएगा the direction. Direction क्या होगा किसी भी प्रोसेस का, फॉरवर्ड डायरेक्शन हो या फिर रिवर्स डायरेक्शन हो. इट आल्सो यू नो स्टडी इन केमिकल थर्मोडायनामिक्स. ये आप लोग पूरा नोट डाउन कर लीजिए तब तक.
सो आपने लिख लिया होगा। अभी हम देखते हैं थर्मोडायनेमिक्स के क्या है लिमिटेशंस। सो लिमिटेशंस ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, यस, बेसिकली इट डील्स ओनली विद द स्टडी ऑफ मैक्रोस्कोपिक सिस्टम्स, मतलब दैट इज वेयर द मैटर इज इन बल्क। बल्क मतलब क्या? ज्यादा। सो इट डील्स विद द स्टडी ऑफ मैक्रोस्कोपिक सिस्टम्स ओनली, मीन्स हैव टू से दैट इट डज नॉट कंसर्न विद द माइक्रोस्कोपिक सिस्टम्स। अ सिंगल एटम, सिंगल मॉलिक्यूल, सिंगल पार्टिकल या कोई भी स्पेसिस के बारे में, मतलब माइक्रोस्कोपिक जो भी देखे स्पेसिस इसके बारे में कुछ भी नहीं कहता है। देन इट कंसर्न्स ओनली अबाउट इनिशियल एंड फाइनल स्टेट ऑफ सिस्टम। पहले क्या था और लास्ट में क्या है, फाइनल स्टेट में क्या है, इसके बारे में कहता है। मीन्स इट डज नॉट कंसर्न विद द पार्ट फॉलोड। देन इट डज नॉट टेक इन टू अकाउंट द मैकेनिज्म ऑफ अ केमिकल रिएक्शन। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म मैकेनिज्म? मैकेनिज्म इज अ स्टेप बाय स्टेप डिस्क्रिप्शन ऑफ हाउ द रिएक्टेंट्स आर चेंजिंग इनटू प्रोडक्ट्स। तो इसके बारे में इसे कुछ लेना देना नहीं है, मैकेनिज्म के बारे में ये कुछ नहीं कहता है। देन इट डज नॉट टेक इनटू कंसिडरेशन द टाइम फैक्टर needed for chemical reaction। Time factor के बारे में ये कुछ नहीं कहता है। So time factor is not concerned in case of thermodynamics। It does not take into account the rate of reaction। Rate of reaction के बारे में ये कुछ नहीं कहता है। So these are certain limitations of the thermodynamics that you should know। जनरली आस्क फॉर टू या थ्री मार्क्स, ये दो या तीन मार्क्स के लिए आपको आस्कता है एग्जाम में, तो ये आपको भी ये लर्न करना पड़ेगा। बेसिकली आई टोल्ड यू थर्मोडायनेमिक्स डील्स विद द मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज ओनली। इसका मतलब क्या होता है? जब मैटर होगा बल्क में, इसके बारे में ही आपको कहेगा। इट डज नॉट टेल अस रिगार्डिंग द माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी, आई मीन इट विल नॉट कंसर्न विद द माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी। इसका मतलब क्या है कि जब मैटर होता है, यू नो, एक एटम लो या फिर एक मॉलिक्यूल या फ्यू स्पेसिस के बारे में ये कुछ नहीं कहता है। इट ओनली डील्स विद द मैक्रोस्कोपिक सिस्टम्स। इट डील्स ओनली विद द इनिशियल एंड द फाइनल स्टेट ऑफ अ सिस्टम। इट डज नॉट टेक इन टू अकाउंट द मैकेनिज्म ऑफ द केमिकल रिएक्शन। इट डज नॉट टेक इन टू कंसिडरेशन द टाइम फैक्टर नीडेड फॉर द केमिकल रिएक्शन। एंड इट डज नॉट टेक इन टू अकाउंट द रेट ऑफ रिएक्शन। रेट ऑफ रिएक्शन पता है क्या होता है? द चेंज इन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द रिएक्टर और प्रोडक्ट पर यूनिट टाइम, इसको हम लोग बोलते हैं रेट ऑफ रिएक्शन। इसके बारे में हम बाद में जानेंगे, ये टॉपिक काइनेटिक्स। फिलहाल आपको ये जो पॉइंट्स है आप उदाहरण कर लीजिए इसको। इसके बाद में हमें देखना पड़ेगा कुछ टर्म्स इस चैप्टर में जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि What is the meaning of the term system? देखो बार बार हम यूज करने वाले टर्म्स इसके बाद अभी, सिस्टम, देन सराउंडिंग, बाउंड्री, यूनिवर्स। ये टर्म्स हम बार बार यूज करेंगे, इसलिए आपको इनको समझना होगा पहले। ये पहले तो आपको नहीं था। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म सिस्टम? द पार्ट ऑफ द फिजिकल यूनिवर्स
the part of physical universe which is under thermodynamic study is called as system. The part of the physical universe which is under thermodynamic study. For example, मान लीजिए किसी फ्लास्क में हमने गर्म पानी लिया. Suppose is the flask is here. इस फ्लास्क में हमने गर्म पानी लिया है तो ये हमारे लिए हो गया सिस्टम. द वॉटर प्रेजेंट इन दिस कंटेनर इज सिस्टम फॉर अस. द पार्ट ऑफ द फिजिकल यूनिवर्स, अभी फिजिकल यूनिवर्स इन द सेंस, अगर देखो अगर हमारे क्लासरूम है यहाँ पे, तो अगर यहाँ पे मैंने ऐसा कोई गर्म पानी लिया किसी बर्तन में, तो वो जो बर्तन का गर्म पानी रहेगा इट इज सिस्टम फॉर अस एंड दिस होल सराउंडिंग हियर राइट हियर इज नोन एज अ फिजिकल यूनिवर्स. सो अभी यहां पे जो मैंने गर्म पानी लिया है अंदर, इसको मैं कहूंगा सिस्टम. ओके, सिस्टम के अलावा जो भी कुछ चीजें है बाहर, यू नो दैट एयर एटमोस्फियर और द फैन और जहां पे ये फ्लास्क रखा होगा, ये सब चीजें वहां पे आएगी, ये आएंगी सराउंडिंग में. सो आई विल राइट हियर रेस पार्ट ऑफ यूनिवर्स अदर देन सिस्टम इज कॉल्ड सराउंड. मैंने इसलिए कहा यूनिवर्स क्योंकि सिस्टम और सराउंडिंग से बनता है यूनिवर्स. तो अगर यूनिवर्स में से अगर हमने सिस्टम को निकाल दिया तो जो पार्ट बचेगा उसे हम कहेंगे सराउंडिंग. रेस पार्ट ऑफ द यूनिवर्स अदर देन द सिस्टम इज कॉल्ड एज सराउंडिंग. आई टोल्ड यू द एटमोस्फियर. आई टोल्ड यू अगर हमने किसी क्लास में पानी लिया, गर्म पानी लिया, और जो भी इसके आसपास का सराउंडिंग है, या फॉर एग्जाम्पल टेपॉल स्टैंड ले लो, या फिर मतलब कोई भी अगर स्कूल के ऊपर हमने रखा है, तो हमारे क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सराउंडिंग. नाउ देयर इज सराउंडिंग, सो वी कैन गेट टू सी हियर. तो ये जो पोर्शन है इसके आसपास का, मैं इसे क्या कहूंगा, इसे मैं कहूंगा सराउंडिंग. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड बाउंड्री. बाउंड्री आई विल से द इमेजिनरी लाइन दैट सेपरेट्स सिस्टम फ्रॉम द सराउंडिंग इज कॉल्ड एज बाउंड्री. द इमेजिनरी लाइन लाइन that separates system from surrounding is called as boundary. Obviously, you can just imagine यहां पे क्या करता है, आपको पता है आपको, ये है boundary जहां पे क्या हो रहा है, system और surrounding दोनों अलग अलग है. Now boundary में सिखाता है, you know, from the boundary there will be exchange of heat exchanges. समझो अगर यहां पे मैंने गर्म पानी लिया है तो इसके अंदर ये जो गर्म पानी है इसका शायद ज्यादा टेम्परेचर हो सकता है, और जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है अगर ये कम है तो यहां पे क्या होगा, यहां पे होगा फ्लो ऑफ हीट. सो फ्लो ऑफ हीट विल टेक प्लेस फ्रॉम सिस्टम टू सराउंडिंग एंड फ्रॉम सराउंडिंग टू सिस्टम अगेन. सो थ्रू द बाउंड्री देयर इज अ एक्सचेंज ऑफ हीट एंड दिस एक्सचेंज ऑफ हीट इट विल टेक प्लेस ऑन अकाउंट ऑफ टेम्परेचर डिफरेंस. तो इसको हम लोग बोलते हैं यहां पे बाउंड्री. यूनिवर्स एज आई टोल्ड यू सिस्टम एंड सराउंडिंग टुगेदर, सिस्टम एंड सराउंडिंग टुगेदर इज कॉल्ड एज यूनिवर्स. तो ये चीजें हमें हमेशा ध्यान में रखनी पड़ेगी. सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, यूनिवर्स क्या है, ये हमारे लिए कुछ काम की चीजें है, तो ये आपको समझना होगा. अभी ये आपने लिखा है, जस्ट नोट डाउन इट फर्स्ट ऑफ ऑल. And then we will proceed for the next topic here. Types of system. Or you can also wait till I will explain this topic. First of all, types of system. Now, there are three types of system. Open system.
closed system isolated system. चलो मान लीजिए ये फ्लास्क है और इस फ्लास्क या फिर ये जो रखा है वेसल, कैसे वेसल कैसे फ्लास्क और ये कैसे इवन से कंटेनर आल्सो. तो ये जो कंटेनर है इसके अंदर मैंने लिया है गर्म पानी, हॉट वाटर. नाउ दिस इज नथिंग बट सिस्टम फॉर अस, यू नो दैट व्हाट इज दिस हियर सिस्टम. तो यहां पे ये क्या हो गया, ये हो गया यहां पे सराउंडिंग. ओके नाउ यू कैन सी वन थिंग हियर, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में कहीं यहां पे. नाउ इफ यू सी प्रॉपरली पानी यहां का गर्म है तो ऑब्वियसली द टेम्परेचर ऑफ सिस्टम इज मोर दैन द टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग. नाउ इन दिस केस द हीट विल बी अलाउड टू फ्लो. यू नो यहां से क्या होगा, सिस्टम से सराउंडिंग तक क्या होगा, यहां पे हीट का होगा एक्सचेंज. सो देर इज एक्सचेंज ऑफ हीट एज वेल एज मैटर भी यहां पे हो रहा है एक्सचेंज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मैटर हियर, यहां पे जो जा रहे हैं वेपर्स, वेपर्स दे आर गोइंग इन द सराउंडिंग. सिस्टम से क्या हो रहा है, यहां पे मैटर भी एक्सचेंज हो रहा है सराउंडिंग के साथ में. आई मीन वॉटर वेपर्स फ्रॉम द सिस्टम दे आर गोइंग इन द सराउंडिंग. तो इस तरीके से यहां पे हीट और मैटर, आई मीन एनर्जी एंड मैटर दोनों का यहां पे होता रहता है एक्सचेंज. That is known as open system. The type of a system in which there is exchange of both heat and I mean exchange of energy as well as matter with the surrounding is called as open system. The system which can exchange both matter and energy with the surrounding is called as open system. Then the next type of system is closed system. समझो अगर इसी flask को हमने बंद कर दिया, समझो इसमें हमने वापस लिया है गर्म पानी, लेकिन यहां पे अगर हमने इस फ्लास्क को बंद करके रखा कुछ इस तरीके से, यू नो दैट यहां पे क्या हो रहा है. देखिए यहां पे मैटर जो है, मैटर का तो भी एक्सचेंज यहां पे नहीं हो रहा है क्योंकि फ्लास्क बंद है. सो देयर इज नो एक्सचेंज ऑफ मैटर. बट ऑब्वियसली यू कैन सी अगर यहां पे हमने इसको बंद करके भी रखा तो कुछ देर के बाद ये अपने आप ठंडा होगा. इसका मतलब क्या होगा बताए, यहां पे जो है एनर्जी, यहां पे जो है एनर्जी इसका भी इधर एक्सचेंज